दोस्तों इस वक्त मैं बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट का आखिरी छोर ये आप देखते तीनमुहानी पे मौजूद हूँ और यहाँ से जो है बांका का मुंगेर वगैरह जाती है ये रास्ता। आप देख सकते हैं ये हाईवे जो है सामने भागलपुर, लखीसराय, सुल्तानगंज और मुंगेर के लिए ये रास्ता निकलती है। आप सामने देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं सामने। और इधर से ही हम लोग अभी जाएंगे खगरे जी का जो है भारत जोड़ो यात्रा, उसमें हम लोग कवर करेंगे। जनता की आवाज़ आप तक कवर करेगी खगरे जी को। और आप देख सकते हैं ये जो जगह है ये सीधा ये कोलकाता जाती है रास्ता और ये 0 माइल कहलाती है, जो कि आखिरी छोर है बेगूसराय ज़िला का। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है सिर्फ चाय वगैरह की जो दुकानें हैं, लोग गाड़ी रोक रोक कर चाय वगैरह पीते हैं। कहाँ जा रहे हैं आप लोग? हम लोग जा रहे हैं खगरे जी जा रहे हैं। हाँ। पद जोड़ो यात्रा में। हाँ। राहुल जी के समर्थन में हम लोग समस्तीपुर से आए हुए हैं। ठीक। आप लोग कहाँ जा रहे हैं? हम लोग तो जा रहे हैं भारत जोड़ो नफरत छोड़ो की रैली में। हाँ। जहां हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी भी आने वाले हैं और लाखों लाख की तादाद है। वहीं हम लोग ताजपुर प्रखंड जिला समस्तीपुर से उसमें शामिल होने के लिए जा रहे हैं। कौन सी जगह जा रहे हैं? ये जगह गोंडा है सही, या बांका। हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं ये चाय की जो दुकानें हैं यहाँ पे ठंड की वजह से लोगों को जो है रुक कर जो है अपना बाइक, अपना जो 4 व्हीलर वगैरह, बस वगैरह रोक के लोग यहाँ पे चाय पीते हैं। लेकिन इसी वक्त आप सामने देख सकते हैं कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। कहाँ जा रहे हैं सर आप लोग? कहाँ जा रहे हैं? कहाँ जा रहे हैं आप? बांका किस लिए? बांका जा रहे हैं, कांग्रेस पार्टी का पैदल यात्रा शुरू हो रहा है बिहार में। अच्छा। इसमें हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आ रहे हैं कांग्रेस पार्टी के। अच्छा। बिहार में बहुत महंगाई है, उसके खिलाफ काफ़ी लोगों के पार्टी ऊपर है। काफ़ी लोगों के साथ आप लोग जा रहे हैं। यहाँ पर जो है कुछ चेहरे नज़र आ रहे हैं जो कि प्रखंड ताजपुर के नज़र आ रहे हैं। आप लोग? जी, ताजपुर प्रखंड से आए हैं। हाँ, ताजपुर प्रखंड से आ रहे हैं जी। अच्छा, क्या कुछ कहना चाह रहे हैं? कहाँ जा रहे हैं? जी, हम लोग अभी आज 5 जनवरी को जो है भारत जोड़ो यात्रा राज्य स्तरीय जो प्रारंभ होने वाला है बांका से। हाँ। तो हम लोग बांका जा रहे हैं। हाँ। भारत जोड़ो यात्रा में। हाँ। नफरत छोड़ो भारत जोड़ो, इसका संदेश देने के लिए हम पहुंच रहे हैं बिहार वासियों को। अब बिहार वासियों से अपील है कि इस यात्रा में जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े और भाईचारा वाली बात करे, गंगा जमुना तहजीब जो है उसको कायम रखे। इसलिए हम लोग यहाँ पे राहुल गांधी ने कहा था कि भारत जोड़ो यात्रा ये भारत ही जोड़ना नहीं बल्कि भाई भाई को जोड़ने की ये यात्रा है। नफरत को छोड़ना है और भारत को जोड़ना है। तो भारत जोड़ने के लिए हम लोग आज सड़क पे आ गए हैं और बांका से जो है हमारी यात्रा प्रारंभ होगी। इसमें हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी के नेतृत्व में ये यात्रा और हमारे प्रदेश प्रेसिडेंट अखिलेश कुमार सिंह जी शामिल होंगे। इसके नेतृत्व में ये यात्रा चलेगी, जो कि बिहार भ्रमण करते हुए बोधगया में इसका समापन होगा। मैं मोहम्मद इसराफिल, मोरवा विधानसभा अध्यक्ष। और आप देख सकते हैं कि हमारी जो गाड़ी है वो अभी पंचर हो गई है, जिसके वजह से हम लोगों को कुछ देर जो है इंतज़ार करना पड़ रहा है। और आप देख सकते हैं यहाँ से जो है भागलपुर ज़िला स्टार्ट हो जाती है। नीचे नदी है, पुराना पुल भी आपको नज़र आ रहा है, देख सकते हैं नदी है लेकिन सूखी हुई है फ़िलहाल में। दोस्तों आप देख सकते हैं ये नीचे नदी है और ये पुरानी पुल है, हुआ करती थी ऐसे, लोग उस पर चला करते थे। ये लोहे की पुल है और इस साइड में जो है बाद में ये सीमेंट की पुल बनी है। और पीछे में आप देख सकते हैं इधर भागलपुर पड़ता है और हाँ। इधर मुंगेर पड़ता है। हाँ, ये सामने देख सकते हैं, ये सामने जो है मुंगेर है। ये ब्रिज के उस पार मुंगेर, जो ट्रक आ रही है सामने। और ये आप देख सकते हैं इधर जो टोटो आ रही है, ये सब भागलपुर का इलाका है। ये भागलपुर जिला इधर
और हम लोग जो है दोनों के बॉर्डर पे इस वक्त खड़े हुए हैं और आप देख सकते हैं ठंड में जो है सद्दाम भाई ठिठुर रहे हैं। इधर आप देख सकते हैं यहाँ से जो है भागलपुर जिला यहाँ से प्रारंभ होती है। पीछे जो आप जिसमें हमारे कैमरामैन खड़े हैं वो मुंगेर में खड़े हैं और आप देख सकते हैं ये पुरानी पुल है जो कि यहाँ पे लोग पहले चला करते थे, लेकिन अब ऊपर में एक नई पुल को बना दी गई है जिसकी वजह से लोग अब इस पर कम चलते हैं। और आइए चलते दोस्तों हम बांका में, वहाँ देखेंगे क्या कुछ है। दोस्तों मैं इस वक्त जो है बीच में खड़ा हूँ और उस साइड जो आप देख सकते हैं मुंगेर है, इधर आपको देख सकते हैं कि भागलपुर है और उसके बीच के बॉर्डर पर मैं खड़ा हूँ। आप देख सकते हैं नीचे पुल भी है, नहर चल रही और ये लोहे का पुल है जो कि पुराना हुआ करती थी। और आप देख सकते हैं छोटा सा जो है हल्का पानी है अभी नहर में, देख सकते हैं ये छोटी सी नदी है। और इस साइड में आप देख सकते हैं ये नदी दिख रही है, ये पुरानी जो है पुल है, दिखाइए सामने देखिए लोग मुंगेर से आ रहे हैं। हाँ। और आप देख सकते हैं इस साइड जो है देखिए लोग भागलपुर जा रहे हैं। सबके ले छी मेन रोड दुमका। ओ भाई साहब नहीं दुमका। यहाँ पे जो है मल्लिकार्जुन खड़गे जी, तो आज यहाँ पे भारत जोड़ो यात्रा का शुभारंभ यहाँ पे करेंगे, जिसपे यहाँ पे उनके प्रोग्राम सब्सक्राइब करें जनता की आवाज़ आप तक को और बेल आइकन को दबाएं और पाएं सबसे पहले न्यूज़।